नीतीश सर का और एक स्टूडेंट का ये वाटर कलर है। इसका जो हम लोग स्काई बनाने सीखे हैं, ये पहले वाटर को आपको भिगाना है एंड देन आपको फू करना है कलर को, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्रह्म टेक्निक फाइन आर्ट एंड कमर्शियल आर्ट। तो ये ब्रह्म टेक्निक आर्ट से इसका स्काई बना हुआ है। कलकत्ता में नीतीश सर का क्लास होता है और मॉन्चो भी हीलिंग आर्ट स्कूल एंड होम ट्यूशन का भी क्लास होता है। फ़ोन नंबर 9831834354 T96B बैठकखाना रोड कैलकाटा 9, और घर घर जाके हम लोग टीचर लोग क्लास कराते हैं। एक सुंदर विलेज का पिक्चर है। आज का डेट में इस विलेज पिक्चर को बहुत मायने रखते हैं और हर स्टूडेंट ये वाला स्काई वाला टेक्निक को आप यूज़ कीजिए, घर में बनाइए और मैनी पेंटिंग बनाइए और माइंड को भी रिफ्रेश रखिए। योगा आर्ट क्लास, ड्राइंग आर्ट क्लास, पेंटिंग आर्ट क्लास, फिटनेस आर्ट क्लास, फूड फॉर मेडिसिन आर्ट क्लास, कुकिंग आर्ट क्लास का भी क्लासेस होता है। योगा और जिम आर्ट क्लास भी होता है।